हेलो दोस्तों, नमस्ते। मेरा नाम निधि सिंह और मैं आपके सामने आज जो है यूकेजी KG2 का एक चैप्टर साउंड ऑफ वॉवल ए। वॉवल जैसे आपको पता है वॉवल 5 होते हैं, A E I O U में फर्स्ट वॉवल लेटर जो है आपका ए आएगा और उससे रिलेटेड जितने भी साउंड्स मतलब उससे रिलेटेड जितने भी वर्ड्स हमारे बनते हैं उसको हम जो है KG2 में जैसे बच्चों को सिखाया जाता है तो वही मुझे आज बताना है आप लोगों के साथ, आप लोगों के सामने। ठीक है। ए का फोनिक साउंड होता है, ए का फोनिक साउंड होता है आ। ए का फोनिक साउंड होता है आ। मेरी बेटी को पता है इसलिए वो उसने तुरंत जो है ए। ठीक है। तो जस्ट लाइक ए को हम लोग जो है हिंदी में प्रोनाउंस करते हैं ए। तो जस्ट लाइक से रिलेटेड वर्ड बनेगा ए डैड, लैड, मैड, वैन, फैन, पैन, टैप, मैप, फार, जार, जैम, जार, कैट, पैट, मैथ और एटसेट्रा है। बहुत से लेटर, बहुत से वर्ड्स बनेंगे बट सभी का वॉवल साउंड में ए साउंड से साउंड्स ऑफ वॉवल का मीनिंग ये है कि आप बच्चों को सिखा सके कि वॉवल्स का प्रोनाउंस करने का सेंस उनको आ जाना चाहिए। उनसे रिलेटेड जितने भी वर्ड्स बन रहे हैं वो उन्हें अच्छे से समझ में आए, इसलिए हमें जो है अलग अलग सिखाते हैं। जैसे साउंड ऑफ वॉवल ए, फिर नेक्स्ट आ जाएगा साउंड ऑफ वॉवल ई, फिर साउंड ऑफ वॉवल आई। तो उससे रिलेटेड जितने भी वर्ड्स बनते हैं जैसे हर एक वर्ड्स में आप देखेंगे कि ए का यूज होगा, ए, डैड, लैड, ए जिससे कि बच्चे को धीरे धीरे सभी वॉवल्स के बारे में पता चलता है क्योंकि उसी से प्रोनाउंसिएशन क्लियर होती है। नेक्स्ट आ जाएगा आपका साउंड ऑफ वॉवल्स ई। साउंड ऑफ वॉवल ई। ई का फोनिक साउंड होता है, फोनिक साउंड होता है ए ए ए ए ए। ई का फोनिक साउंड होता है ए से एडी वाला ए। ठीक है। ए लाइक बेड, फेड, लेड, जस्ट लाइक हेड, फेड, लेड, बेग, ए से एडी वाला ए। ए का फोनिक साउंड होता है ए का फोनिक साउंड होता है ए। ए का फोनिक साउंड होता है आ। ये आ भी नहीं होगा, आ ए। ई का फोनिक साउंड होता है ए, एग, लेग, किड, and then सकता बहुत से जेट, मेट, वेब। इस तरह से आप दो आज मैंने तैयार करवाया। हाँ, मेट, वेट, नेट, मेन, टेन,
तो इसी तरह से आप अपने बच्चे को जो है और भी कई लेटर्स खुद सोचने के लिए कहिए कि वो देखिए डेली यूज़ में वो कौन कौन से लेटर जानते हैं, सुनते हैं, सुनकर उनके दिमाग में रहता है कि वो ऐसे यूज़ हो रहा है, ए से यूज़ हो रहा है, उसका फोनिक साउंड, वो वॉवल ए को प्रोनाउंस कर रहा है, वो लेटर या वो वर्ड वॉवल ई को प्रोनाउंस कर रहा है। अगर बच्चे को खुद से दीजिए ऐसा कुछ इंटरेस्टिंग सा, उसे भी बहुत अच्छा लगेगा और आप भी सीखेंगे कुछ नए नए वर्ड्स बच्चों की तरफ जो कि आप सीखे ही हैं बट आपको फिर से याद आएंगे। थैंक यू।